क्या आपका एप्पल वॉच या ऑरा रिंग भी रोज आपको पुअर डीप स्लीप दिखा रहा है? आप 8 घंटे सोते हैं पर उठते हैं थके थके। हाय, आई एम डॉक्टर ब्यूटी सरकार एंड लेट मी फिक्स योर स्लीप आर्किटेक्चर विद माई 3 स्टेप नो स्क्रीन रूटीन। स्टेप 1, फॉलो द 3-2-1 रूल। सोने से 3 घंटे पहले नो फोन, 2 घंटे पहले नो वर्क एंड 1 घंटे पहले नो स्क्रीन। मोबाइल की ब्लू लाइट आपके स्लीप हार्मोन मेलाटोनिन को किल कर देती है। स्टेप 2, टेम्परेचर हैक। ऑप्टिमाइज द टेम्परेचर। हमारी बॉडी को डीप स्लीप में जाने के लिए कोर टेम्परेचर को ड्रॉप करना पड़ता है। सो कीप योर रूम टेम्परेचर एट अराउंड 18 to 20 डिग्रीज। गर्मी में डीप स्लीप आना इम्पॉसिबल है। स्टेप 3, मैग्नीशियम एंड जर्नलिंग। ट्राई अ ब्रेन डंप। जो भी दिमाग में टेंशन हो उसे पेपर पर लिख डालो ताकि दिमाग ऑफ हो सके सोने से पहले। एंड टेक मैग्नीशियम ग्लाइसिनेट एट नाइट। ये आपके मसल रिलैक्सेशन और रेम स्लीप के लिए मैजिकल है। ट्राई इट फॉर 3 days और अपना स्लीप स्कोर चेक करो एंड कमेंट में बताओ कि आपके एवरेज डीप स्कोर कितना है एंड फॉलो फॉर मोर बायो हैकिंग टिप्स। स्टे हेल्दी, स्टे इन्फॉर्म। थैंक यू।